तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हम कर रहे थे पहाड़ों की चढ़ाई और अभी भी चढ़ाई बाकी थी और हम बहुत ही थक चुके थे और चढ़ते ही जा रहे थे। ठीक है, अभी मेरा पर जाने की क्षमता नहीं बची है हमारे अंदर। कितने बोलते हैं, मुंह दर्द नहीं होता यहाँ पे। वैसे तो कुछ खाने के लिए नहीं है, बहुत धूप भी आ रही है। और फाइनली हम ऊपर पहुंच जाते हैं और वहाँ का नज़ारा वाकई बहुत शानदार था।